यह वाइटल्स का दूसरा वीडियो है। इसमें हम बीपी को सही तरीके से डिफरेंट मेथड से कैसे लेते हैं और वाइवा पॉइंट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। ठीक है, तो ब्लड प्रेशर का पहले डेफिनेशन देखते हैं। इसका डेफिनेशन है लैटरल प्रेशर एक्सर्टेड बाय द मूविंग कॉलम ऑफ ब्लड ऑन द वॉल ऑफ द आर्टरीज। कंपोनेंट्स क्या होते हैं ब्लड प्रेशर के? 4 कंपोनेंट होते हैं, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर, पल्स प्रेशर और मीन आर्टेरियल प्रेशर। तो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर क्या होता है? सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर होता है मैक्सिमम प्रेशर एक्सर्टेड ड्यूरिंग द सिस्टोल। नॉर्मल वैल्यू क्या होती है इसकी? 100 to 130 mmHg। डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर क्या होता है? मिनिमम प्रेशर एक्सर्टेड ड्यूरिंग द डायस्टोल। इसका नॉर्मल वैल्यू क्या होता है, कितना होता है? 60 to 90 mmHg। ठीक है। पल्स प्रेशर क्या होता है? डिफरेंस बिटवीन द सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर, ये होता है पल्स प्रेशर। पल्स प्रेशर को पल्स वाली वीडियो में डिस्कस किया डिटेल में। तो नॉर्मल वैल्यू क्या होती है? नॉर्मल एवरेज वैल्यू होती है पल्स प्रेशर की 40 mmHg। ठीक है। मीन आर्टेरियल प्रेशर क्या होता है? मीन आर्टेरियल प्रेशर होता है एवरेज प्रेशर थ्रू आउट द कार्डियक साइकिल। ठीक है। नॉर्मल वैल्यू क्या होती है इसकी? 95 to 100 mmHg। ठीक है। इसका फार्मूला भी होता है मीन आर्टेरियल प्रेशर का निकालने का। ये होता है डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर प्लस 1/3 पल्स प्रेशर। ठीक है। डिफरेंट कंपोनेंट्स के डिफरेंट डिटरमिनेंट्स होते हैं ब्लड प्रेशर में। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर का डिटरमिनेंट्स स्ट्रोक वॉल्यूम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब कि जितना स्ट्रोक वॉल्यूम ज्यादा होगा उतना सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर ज्यादा होगा, और कंप्लायंस ऑफ एओर्टा के यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है ना। तो एल्डरली में देखा गया है कि एओर्टा का कंप्लायंस कम हो जाता है, जिससे उनके एल्डरली में ब्लड प्रेशर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ मिलता है। ठीक है। डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर का डिटरमिनेंट है इलास्टिक रिकॉयल ऑफ एओर्टा और मेजर वेसल्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब कि जो इलास्टिक रिकॉयल कैपेसिटी जितना ही वेसल्स की ज्यादा रहेगी उतना ही अच्छे से डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर मेंटेन हो पाएगा। ठीक है। पल्स प्रेशर क्या होता है? पल्स प्रेशर का रेशियो ऑफ स्ट्रोक वॉल्यूम टू कंप्लायंस ऑफ द आर्टेरियल ट्री, मतलब कि अगर स्ट्रोक वॉल्यूम ज्यादा होगा और कंप्लायंस कम होगा तो पल्स प्रेशर भी ज्यादा होगा। ठीक है। मीन आर्टेरियल प्रेशर का डिटरमिनेंट होता है कार्डियक आउटपुट एंड टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस। ठीक है। मेथड्स ऑफ बीपी मेजर ब्रॉडली दो क्लास में डिवाइड होता है, एक इन्वेजिव और एक नॉन इन्वेजिव। इन्वेजिव में एक ही मेथड होता है, इंट्रा आर्टेरियल या कैथेटर डाल के किया जाता है। ठीक है। यूजुअली जो रेडियल आर्टरी लेते हैं, डायरेक्ट मेजर करते हैं ब्लड प्रेशर को इसमें आर्टरी के थ्रू, ट्रांसड्यूसर मशीन होती है उसके थ्रू। ठीक है ना। कंटिन्यू और एक्यूरेट मेजरमेंट इसमें होता है। कहाँ यूज किया जाता है? क्रिटिकल केस सिटी जैसे आईसीयू और ओटी में यूज किया जाता है। ठीक है। दूसरा होता है नॉन इन्वेजिव मेथड। नॉन इन्वेजिव मेथड में 4 मेथड आते हैं, पाल्पेटरी, अस्कल्टेटरी और ऑटोमेटिक या ऑसिलेट्रिक मेथड और फ्लश मेथड आता है। ठीक है ना। तो पाल्पेटरी में क्या किया जाता है? पाल्पेटरी में पहले तो रेडियल आर्टरी को कफ को आर्म पे बांधेंगे और रेडियल आर्टरी को फील करेंगे। ठीक है ना। फील द रेडियल आर्टरी। अब कफ को इन्फ्लेट करेंगे। इन्फ्लेट कितना करेंगे? 20 to 30 mmHg above the point which when that radial artery disappear, मतलब रेडियल आर्टरी डिसअपियर हो जाए उसके ऊपर 20 to 30 mmHg इन्फ्लेट करते हैं कफ को। पाल्पेट करते रहेंगे, डिफ्लेट करेंगे किस रेट से? 2 to 3 mmHg पर सेकंड के रेट से डिफ्लेट करेंगे, और जब रेडियल पल्स फिर से फील होने लगे तो उसको सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं, काउंट करते हैं। ठीक है ना। इसका डिसएडवांटेज ये है कि इससे डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर नहीं लिया जा सकता, और सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर इज लोअर देन द एक्चुअल ब्लड प्रेशर बाय 6 to 10 mmHg। क्यों 6 से 10 mmHg कम क्यों आता? क्योंकि ब्रैकियल आर्टरी से रेडियल आर्टरी तक ब्लड आने में कुछ टाइम लगता है, तो उसमें कवर कर लेता है 6 से 10 mmHg कवर कर लेता है। ठीक है। दूसरा मेथड होता है अस्कल्टेटरी। अस्कल्टेटरी मेथड होता है कफ को बांधा आर्म पे, फिर स्टेथोस्कोप चेस्ट पीस को कहाँ रखते हैं? मीडियल से। इसमें रखा हुआ देखो, मीडियल आर्म के मीडियल टू टेंडन ऑफ बाइसेप्स के। ठीक है ना। अब कफ को इन्फ्लेट करेंगे, तो इन्फ्लेट करेंगे एवब द पाल्पेटरी मेथड से, जितना सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर मेजर किया है उससे ज्यादा ही उसको इन्फ्लेट करेंगे।
अब उसको फिर डिफ्लेट करेंगे उसी रेट से 2 to 3 mmHg/s से डिफ्लेट करेंगे, और जब पहला साउंड सुनाई दे उसको सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं। फिर स्पीच साउंड्स में चेंज सुनाई देता है, क्या उससे चेंज होता है उसमें जो चेंज आता है साउंड्स में, जो चेंज आता है उसे क्लॉट कॉफ साउंड कहते हैं, और जब ये साउंड डिसअपियर हो जाता है उसको डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर मेजर कर मानते हैं, ठीक है ना, बिकम मफल्ड और डिसअपियर। ठीक, अब इस डायस्टोलिक और सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर के बीच में जो साउंड चेंजेस वो आते हैं उसको क्लॉट-कॉफ साउंड कहते हैं, और उसको फेजेस में डिवाइड किया गया, 5 फेज में डिवाइड किया गया है। पहले तो सुनाई देता है टैपिंग साउंड, जिसको हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर करस्पॉन्ड करते हैं, ठीक है ना। दूसरा साउंड उसके फेज 2 में आता है मर्मर साउंड होता है, जिसको सॉफ्ट स्विशिंग साउंड भी कहते हैं, स्विशिंग साउंड, ठीक है, सॉफ्ट स्विशिंग साउंड कहते हैं। तीसरा होता है क्लॉट-कॉफ साउंड, तीसरा होता है लाउड एंड क्लियर टैपिंग साउंड, ठीक है। चौथा होता है मफल्ड साउंड, और पांचवा होता है डिसअपियर हो जाता है, जो कि पांचवा डिसअपियर हो जाता है, जिसको डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर लेते हैं, डिसअपियर हो जाता है, डिसअपियर, ठीक है ना, उसको डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। अब किसी में फेज 4 को ही हम डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर मान लेते हैं, ठीक है ना। किस में लेते हैं? एडल्ट्स आफ्टर एक्सरसाइज, चिल्ड्रंस में, हाइपरथायराइडिज्म में, एओर्टिक रिगरजिटेशन में, ठीक है। तीसरा में था ऑटोमेटिक या ऑसिलोमेट्रिक, या ऑटोमेटिक मशीन होती है जिसमें अपने आप ही बटन दबाने पे अपने आप ही इन्फ्लेट और डिफ्लेट होता है, ठीक है। चौथा होता है फ्लश मेथड। फ्लश मेथड किस पे डिपेंड होता है? ब्लांचिंग, मतलब कि पेल और रेडनेस पे डिपेंड होता है, रेडनेस ऑफ स्किन, ठीक है ना। जब अस्कल्टेटरी मेथड पॉसिबल नहीं होता नियोनेट और इन्फेंट्स में, तो फ्लश मेथड यूज करते हैं, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, अप्रोप्रिएट साइज को कफ को आर्म पे बांधते हैं, और इस आर्म को सीधा करेंगे, ठीक है ना, सीधा करेंगे तो कफ को इन्फ्लेट करेंगे, जिससे ऊपर आर्म में ब्लांचिंग आ जाएगी, मतलब कि पेलनेस आ जाएगा। फिर इन्फ्लेट करेंगे, फिर इसको नीचे करेंगे, ठीक है ना, नीचे कर देंगे, फिर उसको धीरे धीरे डिफ्लेट करेंगे, और जब रेडनेस रीअपेयर होने लगे तो उसको सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर मान लेते हैं, ठीक है ना। इससे भी डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर का नहीं पता लगता, फ्लश मेथड में सिर्फ सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर का पता लगता है, ठीक। अब क्या क्या प्रिकॉशंस लेना चाहिए ब्लड प्रेशर लेते टाइम? पहले तो 5 मिनट का रेस्ट जरूरी है, ठीक है ना। सीटेड पोजीशन हो तो बैक सपोर्टेड होना चाहिए, ठीक है। हैंड को रेस्ट पोजीशन में होना चाहिए, हार्ट लेवल पे, ठीक है। जो फीट होते हैं अनक्रॉस्ड होना चाहिए, ग्राउंड फ्लोर पे टच होना चाहिए। 30 मिनट तक कैफीन, एक्सरसाइज या स्मोकिंग नहीं लिया होना चाहिए पेशेंट। बात नहीं करना होता है बीपी लेते समय, ठीक है। क्लोथ को आर्म से रिमूव करना होता है, अप्रोप्रिएट साइज कफ लेते हैं। जब डिफ्लेट करते हैं तो 2 से 3 mmHg/s डिफ्लेट करते हैं, और जो लोअर रिज ऑफ कफ होता है वो एल्बो क्रीज से 2 या 2.5 सेंटीमीटर ऊपर होना चाहिए, ठीक। हार्ट लेवल पे होता है, ना तो खूब ज्यादा टाइट हो ना बहुत ज्यादा लूज हो। जो ट्यूबिंग होती है वो इनर साइड होना चाहिए आर्म के, इंफीरियरली डायरेक्टेड होना चाहिए, ठीक है। और बहुत लंबे समय तक इन्फ्लेट करके नहीं रखना होता ना, वरना रिफ्लेक्स स्पाज्म ऑफ द आर्टरी और रीडिंग हाई आ जाएगी, ठीक है। और वही फिर से आएगा 2 से 3 mmHg/s से डिफ्लेट करना है। अब अप्रोप्रिएट साइज ऑफ कफ कैसे पता लगता है कि कैसे अप्रोप्रिएट साइज कफ लेना है? तो अगर हम इसको अप्रोप्रिएट साइज कफ साइज 2/3 आर्म के साइज का होना चाहिए, और विड्थ 1/2 कफ साइज का होना चाहिए। मतलब कि अगर हम इसको आर्म मान ले, अगर ये आर्म है, ठीक है, और इसको शोल्डर माने, और इसको एल्बो, अगर मान लेते हैं कि ये साइज जो है, ये साइज 36 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो कफ साइज कितना होना चाहिए? कफ ये अंदर वाला होता है, ट्यूब अंदर जो रबड़ का होता है वो कफ होता है, तो कफ 2/3 होना चाहिए, तो 36/2/3 इसको कितना आ जाएगा? 24 सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। साइज ये 24 होना चाहिए, ठीक, 24 होना चाहिए, ठीक है। अब विड्थ कितना होना चाहिए? विड्थ तुम्हारा होना चाहिए इसका साइज का, कफ साइज का 1/2, ठीक है ना, 1/2, तो इसका आ जाएगा
12 सेंटीमीटर, तो विड्थ हो जाएगा 12 सेंटीमीटर। ठीक है ना, ठीक है। ये दिया है कुछ नॉर्मल कफ साइज दिया है, जैसे न्यूनेट का लेस देन 3 सेंटीमीटर, इन्फेंट्स का 5 सेंटीमीटर, स्मॉल चिल्ड्रंस में 7 सेंटीमीटर, ओल्डर चिल्ड्रन या एडोलेसेंट में 12.5 सेंटीमीटर, स्मॉल एडल्ट्स में 22 टू 26 सेंटीमीटर, एडल्ट्स में 27 टू 34 सेंटीमीटर, लार्ज एडल्ट्स में 35 टू 44 सेंटीमीटर, एडल्ट थाई का कितना होता है 45 टू 52 सेंटीमीटर। ठीक है, और नॉर्मल बीपी कितना होता है, कितना नॉर्मल मोर देन 30 ईयर एज, और एडल्ट्स में नॉर्मल होता है लेस देन 120। ठीक है, लेस देन 120 और लेस देन 80। ठीक है, ये नॉर्मल डायस्टोलिक लेस देन 80 और सिस्टोलिक लेस देन 120। ठीक है, एलिवेटेड ब्लड प्रेशर कितना होता है 120 टू 129 एलिवेटेड ब्लड प्रेशर होता है, इसमें भी डायस्टोलिक लेस देन 80 होता है। ठीक है ना, स्टेज 1 होता है 130 टू 139। ठीक है ना, और डायस्टोलिक में 180 टू 89। ठीक है, स्टेज 2 में मोर देन 140 और डायस्टोलिक में इक्वल टू और मोर देन 140 और डायस्टोलिक में इक्वल टू और मोर देन 90 mmHg होता है, स्टेज 2 है। एग्जाम्पल लेते हैं, ऐसे जैसे किसी का ब्लड प्रेशर 120/82 है, तो इस किस रेंज में आएगा। अगर हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर से माने तो ये आएगा एलिवेटेड ब्लड प्रेशर में। ठीक है ना, एलिवेटेड में आएगा क्योंकि 120 टू 129 एलिवेटेड में आ रहा है। ठीक है ना, लेकिन डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 82 किस में आ रहा है, 82 आ रहा है स्टेज 1 में, तो हम इसको स्टेज 1 मानेंगे, तो बड़ा वाला ही माना जाता है। ठीक है ना, स्टेज 1 हाइपरटेंशन मानेंगे। ठीक है, 1 टू 12 ईयर एज में बीपी का नॉर्मल क्या होता है, पीडियाट्रिक में एज, जेंडर और हाइट के हिसाब से चार्ट होता है, तो उस हिसाब से ब्लड प्रेशर, नॉर्मल ब्लड प्रेशर लिया जाता है। ठीक है ना, इसमें नॉर्मल होता है 90th परसेंटाइल से लेस देन 90th परसेंटाइल से कम, एलिवेटेड में 90th परसेंटाइल टू 95 परसेंटाइल। ठीक है ना, स्टेज 1 मोर और इक्वल टू 95 परसेंटाइल टू लेस देन 95 परसेंटाइल प्लस 12 mmHg। ठीक है, स्टेज 2 होता है मोर देन और इक्वल टू 95 परसेंटाइल प्लस 12 mmHg। ठीक है, अब हाइपरटेंशन क्राइसिस क्या होता है, हाइपरटेंशन क्राइसिस होता है जब ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन क्राइसिस में दो आता है, हाइपरटेंसिव अर्जेंसी और हाइपरटेंसिव इमरजेंसी। हाइपरटेंसिव अर्जेंसी क्या होता है, जब ब्लड प्रेशर 180 इक्वल टू और मोर देन 182 बाई 120 हो जाए। ठीक है ना, तो इसको कहते हैं हाइपरटेंसिव अर्जेंसी। ठीक है ना, और इंड ऑर्गन डैमेज इसमें प्रेजेंट होता है कि नहीं होता है, नहीं प्रेजेंट होता है। अर्जेंसी में क्या होता है, इंड ऑर्गन डैमेज, नेफ्रोपैथी और रेटिनोपैथी, जैसे इंड ऑर्गन डैमेज हो, इसमें नहीं प्रेजेंट होता है। हाइपरटेंसिव इमरजेंसी में क्या होता है, बीपी होता है 180/120 mmHg। ठीक है ना, मोर देन और इक्वल टू, इंड ऑर्गन डैमेज प्रेजेंट होता है इसमें इमरजेंसी में। ठीक, अस्कल्टेटरी गैप क्या होता है, अस्कल्टेटरी और हाइपरटेंसिव पर्सन्स में देखने को मिलता है। ठीक है ना, अस्कल्टेटरी मेथड से जब बीपी ले होते हैं तो कुछ समय के लिए टेम्परेरी बीपी फेज 1 फेज 2 के बीच में गायब हो जाती है। ठीक, और इतने 20 टू 50 mmHg के बाद वो फिर से नॉर्मल आ जाता है ना, फिर से साउंड सुनाई देने लगता है। ठीक है ना, तो इससे क्या हो सकता है कि अंडर एस्टिमेशन ऑफ सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, मतलब सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कम आ सकता है, या ओवर एस्टिमेशन ऑफ डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर, या तो डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ आ सकता है। ठीक है, तो ये क्यों होता है, आर्टेरियल स्टिफनेस की वजह से, आर्टेरियल स्टिफनेस इन एल्डरली या हाइपरटेंसिव पेशेंट में होता है, हाइपरटेंसिव पेशेंट में होता है। ठीक है ना, व्हाइट कोट हाइपरटेंशन क्या होता है, व्हाइट कोट हाइपरटेंशन होता है ट्रांजिएंट राइज ऑफ बीपी इन डॉक्टर्स चैम्बर ड्यू टू नर्वसनेस, ये होता है व्हाइट कोट हाइपरटेंशन। ठीक है ना, पल्सस पैराडॉक्सस क्या होता है, पल्सस पैराडॉक्सस होता है नॉर्मली जो होता है बीपी जो होता है नॉर्मली 8 टू 10 mmHg नॉर्मल फॉल होता है इंस्पिरेशन की तरफ, इंस्पिरेशन के टाइम, इंस्पायरेशन के टाइम, नॉर्मल फॉल ऑन इंस्पायरेशन। अगर मोर देन 10 mmHg फॉल हो रहा है, मोर देन 10 mmHg, तो पल्सस पैराडॉक्सस है। पल्सस पैराडॉक्सस मतलब ये डबल मिसनोमर है, ना तो इसमें पल्स की बात हो रही है, ना तो पैराडॉक्सस है,
टोटली पैराडॉक्सस ही है ना, तो ठीक है ना। इसका एग्जांपल है सिस्टोलिक सुपीरियर वेना केवा ऑब्स्ट्रक्शन में देखने को मिल सकता है, एक्यूट सीवियर अस्थमा में देखने को मिल सकता है, कार्डियक टेम्पोनॉइड में देखने को मिल सकता है, कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस में देखने को मिल सकता है। रिवर्स पल्सस पैराडॉक्सिस क्या होता है? रिवर्स पल्सस पैराडॉक्सिस मतलब कि बीपी फॉल नहीं हो रही, बीपी बढ़ जा रही है, ठीक है ना, इंस्पिरेशन के समय बीपी बढ़ जा रही है। तो ये किसमें मिल सकता है? इसमें मिल सकता है हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी, आर्टरियोवेंट्रिकुलर डिसोसिएशन, या तो इंटरमिटेंट पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन, ठीक है ना। तो ये हो गया रिवर्स पल्सस पैराडॉक्सिस। पल्सस पैराडॉक्सिस याद करने के लिए ऐसे निमोनिक सैक और रिवर्स पल्स हाई, रिवर्स पल्स का हाई, ठीक है ना। अदर यूज ऑफ टॉर्निक्यूट, टॉर्निक्यूट का अदर यूज मतलब कफ का अदर यूज क्या है? हेस और टॉर्निक्यूट टेस्ट यूज कर डेंगू स्क्रीनिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है ना। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर प्लस डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर का एवरेज लेते हैं और 15 मिनट तक इन्फ्लेट रखते हैं हाथ में, ठीक है ना। और एरिया क्यूबाइटल एरिया 1 इंच या तो 2.5 सेंटीमीटर 1.2 सेंटीमीटर एरिया इन क्यूबाइटल फोसा। अगर उसमें मोर देन 10 पिटैकी मिल रहा है, ठीक है, तो पॉजिटिव मारेंगे, ठीक है। दूसरा यूज क्या हो सकता है? दूसरा यूज टॉर्निक्यूट यूज करने के लिए मतलब ब्लीडिंग को रोकने के लिए भी किया जा सकता है इसका, कफ का यूज, ठीक है।